ये चेक किया जाता है। सही है। इधर पूरा प्लान देखा था। नीचे भी काम हुआ है सेंसर वाला। नीचे नीचे बैठ के देखा था। नीचे पूरा सेंसर सिस्टम है। पकड़ के इस पर बैठने वाला। ये अपना टिश्यू पेपर का है। टिश्यू पेपर ये फोल्डिंग में। ये 7-8 का पॉइंट है। ये ओपनिंग है। पावर नहीं है। पावर रहेगा ना तो इसमें लाइट आएगा। पावर नहीं है।